बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हो आप सब दोस्त? ठीक ठाक, उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। जहाँ भी होंगे अल्लाह ताला के हिफ्ज़ व अमान में होंगे। प्यारे व्यूवर्स, आज अल्हम्दुलिल्लाह से आप दोस्तों की खिदमत में हाज़िर हुए हैं शादेब गोट फार्म की तरफ से एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों, आज अल्हम्दुलिल्लाह से सबसे पहले मैं आपको दिन और तारीख बता देता हूँ। आज मंगल का दिन है मेरे प्यारे दोस्तों। बहुत ही ज़बरदस्त और प्यारी ऑफ़र आज आने वाली है। कल अल्हम्दुलिल्लाह से हमने आपको मोहम्मदपुर बकरा मंडी का विज़िट करवाया था। आप दोस्तों ने हमें काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट की थी, मोहब्बत, लाइक, शेयर, कमेंट में तमाम दोस्तों का शुक्रिया। आज भी मैं आप दोस्तों से यही रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग मेरे अपने फार्म के ऊपर जब भी मैं वीडियो लगाऊं तो आप लोग मुझे वैसे ही सपोर्ट किया करें। मेरे प्यारे दोस्तों, ये कुल टोटल आपको 13 बकरियां दिखानी है। सारी की सारी 2 दांत की माशाल्लाह से खूबसूरत और वीआईपी। इसके अंदर राजनपुरी, अबलग, बीतल माशाल्लाह से पट्टे मौजूद हैं। जो शौकीन भाई रब्ता करेगा इंशाल्लाह से ये लाट आपको मिल जाएगी। जो पट्टे मेरे प्यारे दोस्तों, मज़े की बात है, सारी की सारी 2 दांत हैं और अल्हम्दुलिल्लाह से 1.5 महीने की 2 महीने की कन्फर्म प्रेग्नेंट बकरियां गारंटी के साथ। बैक कैमरे से आपको जानवर दिखाऊंगा और आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, आप लोगों ने फराटियों से बचना है, चट्टी दलालों से बचना है, जो कमीशन खोर होता है आपने उनसे बचना है। डायरेक्ट आए हमारे फार्म पे, यहाँ पे आके विज़िट करें। मेरे प्यारे व्यूवर्स, अपनी पसंद के जानवर यहाँ से आके लेके जाएं। ये मैं आपको अपने फ्रंट दिखा सकता हूँ, ये हमारा फार्म है। अल्हम्दुलिल्लाह से 24 घंटे यहाँ पे आप लोग आएँ, हमारे फार्म पे विज़िट करें, अपनी पसंद के यहाँ पे आके जानवर लेके जाएं। मेरे प्यारे व्यूवर्स, आपको एक मुनासिब रेट देंगे। ये माल हमारा अपना होता है, किसी और ब्रोकर बंदे का माल हम वीडियो पे नहीं दिखाते। हम आपको रेट भी अपना मुनासिब देंगे क्योंकि माल हमारा अपना होता है। अभी आपको बैक कैमरे से जानवर दिखाते हैं। ये है मेरे प्यारे व्यूवर्स, माशाल्लाह से बैक कैमरे की वीडियो। बकरियां आप लोग चेक करें, सारी की सारी खूबसूरत अरूट क्लास बकरियां। इसके अंदर 3, 4, 5 जो है ना राजनपुरी हैं। बाकी कुल टोटल 8 बकरियां जो है ना शेरा प्रिंट, अबलक, बीतल और ख़ूबसूरत प्यारे कलर के अंदर है। माशाल्लाह से दोस्तों, आपको एक एक करके जानवर लाजमी चेक करवाएंगे। इंशाल्लाह से आपने वीडियो कंप्लीट देखनी है। और मेरे प्यारे दोस्तों, आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, जब भी आप लोग हमारी वीडियो देखें, अल्हम्दुलिल्लाह से अगर ये आप लोग माल देखना चाहें, आप वीडियो कॉल में पहले बात करें कि अल्हम्दुलिल्लाह से दोस्तों ये वीडियो शादेब भाई ने लगाई थी। वीडियो कॉल पे सर आप हमें ये माल दिखाएं। मेरे प्यारे दोस्तों, आजकल ऑनलाइन काफ़ी सारा फ्रॉड हो रहा है क्योंकि हर दिन कोई ना कोई दोस्त कहता है यार फ़लाने बंदे ने हमसे पैसे मंगवाए, उसने पैसे शादेब भाई हमारे खा लिए। दोस्तों, हम आपको हमेशा कहते हैं कि यार आप लोग मेहरबानी क्या करें, शनाख्ती कार्ड के ऊपर भरोसा मत किया करें क्योंकि आजकल हमारे डेरा गाजी खान में एक ही लड़का है बेचारा, उसका नाम है फ़याज़। उसका यकीन करें, शनाख्ती कार्ड के ऊपर लोग नाम यूज़ करके ना उसके पैसे मंगवा लेते हैं और फिर लोग कहते हैं जी ये फ़याज़ ने पैसे मंगवाए। वो गलत बात हो जाती है मेरे प्यारे भाई। लेकिन खैर मेरे प्यारे दोस्तों, ये बातें तो चलती रहेंगी, लेकिन आप लोग जब भी माल लें पहले वीडियो कॉल में बात करें, या तो आप लोग अल्हम्दुलिल्लाह से अपने किसी इलाके में हो तो वहाँ से हमसे अपना बंदा लें कि सर आप हमें वहाँ पे बंदा दें, हम उनको पेमेंट दे देते हैं, वो हमें आके पेमेंट यानी कि बयाना दे देंगे। बाकी जब माल हमें आ जाएगा यहाँ पे हम आपको पेमेंट कैश करवा देंगे या हम गाड़ी वाले को दे देंगे। अभी सारे जानवर मैं अपने भाई को बोलता हूँ एक साथ सही माने में इरफान आपको दिखाते हैं। ये देखें बकरियों की क्वालिटी, खूबसूरती, इनका मियार चेक करें मेरे भाई, सारे के सारे ज़बरदस्त और 2 दांत की बकरियाँ हैं। एक एक करके मेरा भाई आपको लाजमी चेक करवाएगा। आपने वीडियो मुकम्मल देखनी है और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करना है। देखें अंकल, आप वीडियो देख रहे हैं, वीडियो को लाइक नहीं कर रहे, वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें। ये शादेब गोट फार्म है, आप लोग 24 घंटे यहाँ पे आए मेरे प्यारे भाई। रहना, खाना, पीना, किसी किस्म का आप दोस्तों को कोई मसला नहीं होगा। सौदा नसीब का है मेरे प्यारे भाई। मैं आपको हमेशा बोलता हूँ, माल लेना या ना लेना एक नसीब की बात है। एक बार आप लोग आएँ हमारे डेरे पर विज़िट करें, अपनी पसंद के जानवर आप और लोगों की भी वीडियो देखें। अल्हम्दुलिल्लाह से आपको कोई तो देगा 30,000 रुपये में, कोई 28,000 रुपये में, 25,000 रुपये में, लेकिन आप माल सबका देखें, लाइव आके यहाँ पे देखें ज़रूर, डील अपनी पसंद की करें जहाँ पे आपका दिल मुतमईन हो। आप देखें आपको किन के जानवर ज़्यादा पसंद है। ये देखें लाल बीतल, अबलक, माशाल्लाह से शेरा प्रिंट, राजनपुरी, सारी की सारी 2 दांत और ज़्यादातर इसके अंदर खीरी, जैसे मेरे पास हमेशा जानवर होते हैं। अभी मैं अपने भाई को बोलता हूँ ज़रा एक एक करके इरफान जानवर चेक करवाए आप दोस्तों को, ताकि आपको इनकी खूबसूरती का मज़ीद पता चल सके कि दांतों में बकरियाँ कितनी हैं और क्या क्या सिचुएशन है। ये देखें, ये नंबर 1 पे आ रही है मेरे प्यारे व्यूवर्स। आप कहेंगे ये शादेब भाई 2 दांत है, लेकिन ये अभी भी खीरी है। माशाल्लाह, सुबहान अल्लाह, क्या बात है मेरे प्यारे भाई, ये अभी भी खीरी है। मैं आपको बोल रहा हूँ, ये आप चीज़ की क्वालिटी, इसकी खूबसूरती चेक करें। ये देखें बहुत ही आला नस्ल की पट है। इरफान इसके दांत चेक करवा ज़रा दोस्तों को, इसने विथ भी नहीं डाली दोस्तों। मज़े की बात ये है, ये नंबर 1 पे आ रही है और अभी 2 नंबर वाली और पट चेक करवा ज़रा दोस्तों को।
ये माशाल्लाह से दोस्तों आ रही है नंबर 2 पे। तो एक एक करके मैं दोस्तों इसलिए आप दोस्तों को चेक करवा रहा हूँ क्योंकि यार दोस्त कहते हैं शादेब भाई एक साथ वीडियो में जानवर आपने चला फिरा के दिखाया, कुछ समझ नहीं आई है तो हमें पता चले। इरफान इसके भी दांत चेक करवा दे। ये देखें फ्रेश 2 दांत माशाल्लाह से ज़बरदस्त 2 दांत के जानवर मैं इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि ये सारी कराशुदा है माशाल्लाह से। अल्हम्दुलिल्लाह से आप लोग ब्रीडर वगैरह लेंगे तो वो भी आप दोस्तों को अलग से मिल जाएगा। ये आ रही है नंबर 3 पे, लेकिन ये अभी खीरी है मेरे ख्याल से। इसके दांत चेक करवा इरफान। ये देखें ये अभी खीरी है। ये 3 नंबर पे आ रही है, 4 नंबर वाली चेक करवा मेरे प्यारे व्यूअर्स माशाल्लाह से। ये आ रही है नंबर 4 पे 5 पे आ रही 4 पे आ रही। इसके दांत भी चेक करवा दे इरफान। ये देखें फ्रेश 2 दांत माशाल्लाह से दोस्तों। सुभान अल्लाह इसके थन देखें माशाल्लाह से, थन भी निकाल रही हैं और हवाने वगैरह बना रही हैं, सारी की सारी ज़बरदस्त चीज़ें। और अभी 5 नंबर वाली पार्ट ये चेक करवा मेरे प्यारे व्यूअर्स। ये राजनपुरी में आ रही है, ये आ रही है नंबर 5 पे। बहुत ही ज़बरदस्त रोड क्लास चीज़ है। ये 5 नंबर पे आ रही है और वो 6 नंबर वाली अबलक और राजनपुरी वाली दिखा। हाँ ये दिखा दे, चलो खैर है कोई मसला नहीं। ये देखें लाल बीतल अबलक के अंदर आ रही है, प्योर क्वालिटी की पट है माशाल्लाह से, ज़बरदस्त चीज़ है। ये कौन से नंबर पर आ रही है? 6 नंबर पे आ रही है। 7 नंबर वाली चेक करवा। और दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह से ये आ रही है नंबर 7 पे। इस तरह के ज़्यादातर इसके अंदर खीरे जानवर हैं या 2 दांत। इसके अंदर 6 दांत 8 दांत वाला जानवर कोई नहीं होगा, इस चीज़ की गारंटी देंगे आपको। ये 7 पे आ रही है। चलिए 8 पे ना ये लाल बीतल पैट चेक करवा माशाल्लाह से, प्योर लाल कलर के अंदर झालर, इसकी क्वालिटी और इसकी खूबसूरती। इस तरह की बकरियां दोस्तों मैं आपको बताऊं दूध के लिहाज से बहुत अच्छी होती हैं और बच्चे माशाल्लाह से काफ़ी अच्छी देती हैं। इसके दांत चेक करवा ज़रा। ये देखें फ्रेश 2 दांत। मैं आपको बोलूँगा जो चीज़ सच होगी वो हकीकत पे वीडियो बनाएंगे, हम कभी झूठ वाली या गलत वीडियो नहीं बनाएंगे। ये आ रही है माशाल्लाह से नंबर 8 पे आ रही है। बिल्कुल ज़बरदस्त चीज़ है। ये तो बिल्कुल दोस्तों तकरीबन 3 महीने से भी ऊपर की है गबन। इसका हवाना ज़रा वैसे सैंपल के तौर पे चेक करवा इरफान। इसका नहीं इस पीछे ज़रा। ये देखें ये दोस्तों ये चेक कर रहे हैं ना। ये देखें हम गलत बात कोई भी नहीं करेंगे अल्हम्दुलिल्लाह से। अभी सारे के सारे जानवर एक साथ दोबारा चला फिरा के दिखाते हैं। जानवर तो आप लोगों ने सारे चेक कर लिए मेरे प्यारे भाई। कुल टोटल 13 बकरियां हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। जो हमारा भाई पहले रब्ता करेगा इंशाल्लाह से ये लाट आपको मिल जाएगी। रेट कितना है अभी रेट सुन ले मेरे प्यारे व्यूअर्स, सस्ता रेट, बिल्कुल ही मुनासिब वाला रेट होगा। जो भाई हमारा पहले रब्ता करेगा, कोई 50 नहीं, कोई 55 नहीं, कोई 40 नहीं, कोई 42 नहीं, कोई 45 नहीं, सिर्फ और सिर्फ मेरे प्यारे व्यूअर्स के लिए 38,500 के हिसाब से ये लाट बनेगी मेरे प्यारे भाई। अगर वज़न के हिसाब से बात की जाए कम से कम इनका ज़िंदा वज़न 35 से 36 किलो, 35 किलो मैक्सिमम, 32, 33, 35 की एवरेज लगा लो आप। ये गोश्त वाला जानवर नहीं है मेरे प्यारे भाई, ये रखने के जानवर से आपसे होते हैं क्योंकि ये गोश्त के हिसाब से जानवर थोड़ा आपको यानी कि रेट में ज़्यादा पड़ता है। अगर आप कांटा कर लेंगे मेरे प्यारे भाई आपको 2000 के हिसाब से भी रेट में कम पड़ेगा। इसके अंदर एक एक मन वाली पार्ट भी मौजूद है, लेकिन सबकी एवरेज आपको तकरीबन 35, 32, 33 की एवरेज पड़ेगी। तो आप हिसाब लगा सकते हैं मेरे प्यारे भाई। गोश्त के हिसाब से 2500 रुपये किलो गोश्त का रेट है, लेकिन मेरे प्यारे भाई ये गोश्त वाले जानवर नहीं है। ये मैं आप दोस्तों को दोबारा बता दूँ 38,500 के हिसाब से जो हमारा भाई पहले रब्ता करेगा खुशकिस्मत भाई होगा जो हमारा इंशाल्लाह से ये आपको बनी बनाई गबन पटें दे रहे हैं ताकि अल्हम्दुलिल्लाह से आप इनमें से चलती फिरते माशाल्लाह से एक बैंक है आपके लिए। यूँ समझ लें खूबसूरत जानवर है, आपका रिज़्क आपके पास है। क्योंकि लोग क्या कहते हैं दुबई, सऊदी, ओमान के इधर उधर जाते हैं, यार जाना चाहिए, मैं ये नहीं कहता आप लोग ना जाएं, लेकिन ये आप छोटा सा कारोबार घर में किसी भाई को, किसी दोस्त को, किसी ऐसे गरीब रिश्तेदार को लेकर कर दें कि यार चलो तुम्हारा भी काम चलता रहेगा, पैसे हमारे होंगे, चलो आप लोग चलो अल्हम्दुलिल्लाह से अपना एक रोज़गार चला सकेंगे। मेरे प्यारे व्यूअर्स अल्हम्दुलिल्लाह से आपको एक और बात कह रहा था, अगर इसके अलावा अगर आपको मक्खी चीनी चाहिए ना, वो पटें भी हमारे पास अवेलेबल हैं, स्टॉक आ चुका है हमारे पास। तकरीबन 30 एक बकरियों की लाट वो भी खड़ी है, वो भी आप दोस्तों को मिल जाएगी। ये देखें सारी की सारी ज़बरदस्त चीज़ें इसके अंदर अबलक कलर के अंदर भी हैं और राजनपुरी में भी हैं। और मैं 2 दांत के जानवर आप दोस्तों के लिए इसलिए ज़्यादातर अभी लेके आ रहा हूँ क्योंकि आगे ठंड भी है ना, तो छोटा जानवर लेने से बेहतर है आप लोग थोड़ा हेल्दी जानवर लें, एक्टिव जानवर लें। 2 दांत की बकरियाँ माशाल्लाह से दोस्तों ये तो जल्दी फिर क्रॉस भी हो जाती हैं, या माशाल्लाह से आपको पता है ब्रीडर डालने की इनके साथ ज़रूरत है, लेकिन इनके लिए आपको ब्रीडर लेने की ज़रूरत नहीं है। ये सारी की सारी क्रॉसशुदा और गारंटी वाली खूबसूरत और प्यारी पटें। आहिस्ता आहिस्ता इरफान चला के दोस्तों को दिखा, ये देखें सारी ये लाल प्योर कलर के अंदर आ रही है खूबसूरत चीज़ें। ये मैं आपके लिए चीज़ें निकालता हूँ VIP प्रिंट की मेरे भाई माशाल्लाह से। शादेब गोट फार्म आपको पता है पूरे पाकिस्तान के अंदर मशहूर तरीन गोट फार्म है। आपको पता है मैं राजनपुर, मोहम्मदपुर या रहीम यार ख़ान, अहमदपुर और अल्हम्दुलिल्लाह से मदरसा मंडी हो गया, हारूनाबाद,
इन दिनों मैंने आपको काफ़ी मंडियों का विज़िट करवाया है और आप दोस्तों ने हमें सपोर्ट भी की है। तमाम दोस्तों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं कि आप लोग हमें इतनी सपोर्ट करते हैं और हमें इतने मोहब्बत भरे लाइक करते हैं और हमारी वीडियो को शेयर करते हैं। बाकी मेरे प्यारे दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ आज की मेरी अगर ये वीडियो आप दोस्तों को पसंद आए, आपने हमारे यूट्यूब चैनल शाहज़ेब गोट फार्म को ज़रूर सब्सक्राइब करना है और लाइक करना है और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है। इंशाल्लाह से आपका भाई आपके लिए मज़ीद अच्छी और न्यू वीडियो लेकर आता रहेगा। दोबारा आपको बोल रहा हूँ, माल लेना या ना लेना एक नसीब की बात है। एक बार आप लोग शाहज़ेब गोट फार्म पे विज़िट लाजमी करें। इंशाल्लाह से हम आपके लिए मज़ीद अच्छे और न्यू वीडियो लेकर आते रहेंगे और इस क्वालिटी के अंदर जानवर लेकर आएंगे कि आपका दिल खुश होगा, यार वाकई हमने कोई अपने डेरे पे कोई चीज़ रखी है। ठीक हो गया मेरे प्यारे भाई, थैंक यू दोस्तों, अल्लाह हाफिज़।